नाक से पानी बह रहा है, बार बार छींक आ रही है या स्किन पे इचिंग हो रही है? शायद आपको एलर्जी है और डॉक्टर देते हैं सेटेरिजीन। सेटेरिजीन एक एंटीहिस्टामीन मेडिसिन है। ये बॉडी में हिस्टामीन नाम के केमिकल को ब्लॉक करती है, जो एलर्जी सिम्टम्स का मेन रीजन होता है। इसका यूज होता है स्नीजिंग, रनी नोज, इचिंग या अर्टिकेरिया या स्किन एलर्जी। यूजुअली डोज होती है 10 mg वंस डेली। डॉक्टर की एडवाइस ज़रूर फॉलो करें। साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं? थोड़ी नींद आना, ड्राई माउथ, कभी कभी हेडेक। इसलिए अगर आपको ज़्यादा ड्राउजीनेस हो तो ड्राइविंग अवॉइड करें। याद रखिए, एलर्जी का सोल्यूशन सिर्फ टैबलेट नहीं, ट्रिगर से बचना भी ज़रूरी है।